ग्लॉक या बेरेटा, अगर तुम्हें चूज करना हो तो क्या लोगे? ग्लॉक का पॉलीमर फ्रेम इसे लाइट वेट और सिंपल बनाता है। इसका डिजाइन मॉडर्न और मिनिमल होता है। बेरेटा 92 फुल मेटल फ्रेम के साथ आती है। क्लासिक इटालियन डिजाइन थोड़ी हैवी लेकिन सॉलिड फील देती है। एक मॉडर्न और लाइट वेट, दूसरी ट्रेडिशनल और स्टेबल। लेकिन असल डिफरेंस वेपन का नहीं, यूजर के कंट्रोल का होता है। कमेंट करो, टीम ग्लॉक या टीम बेरेटा।